الأمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحسين عليه السلام إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان گرامی، یہ مجالس اعظام اور یہ ماتم، یہ نوحہ اور گریہ، یہ سب اس لیے ہے کہ انسان اپنی انسانیت کو پہچانے اور جس مقصد کے لیے انسان پیدا کیا گیا ہے اس مقصد کو پہچانے اور اسی مقصد کے تحت زندگی گزارے اور اس دنیا سے اس شان سے اٹھے جیسے وہ اس شان سے اٹھنا چاہیے. آج کل کے حالات جو دنیا میں تیزی سے گزر رہے ہیں اور ماشاءاللہ سب اس بات سے باخبر ہیں کہ دشمن اپنی تمام تر کوششوں کو کر رہا ہے. اگر اس دور میں، یا کہوں اس کٹھن دور میں، اگر ہم اپنی ذمہ داریوں کو نہ پہچانیں یا پہچانے اور اس پر عمل نہ کریں تو یقیناً یہ ہمارا خسارہ ہوگا، گھاٹا ہوگا. جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا کہ انسان کے ہاتھوں میں ہے کہ وہ چاہے فرشتوں سے افضل بنے یا حیوانات سے پستر بن جائے. اللہ نے تین قسم کے مخلوق کو پیدا کیا، ایک وہ جو گناہ کر ہی نہیں سکتے جن کو فرشتے کہتے ہیں. یہ ایسی بات نہیں کہ گناہ فرشتے گناہ نہیں کرتے، نہیں، گناہ کر ہی نہیں سکتے. سبحان اللہ، فرشتے گناہ کر ہی نہیں سکتے. اور ایک قسم کی مخلوق ہے حیوانات، جن کو قوہ شہوت اور قوہ غضب سے نوازا مگر قوہ تعقل نہیں، یعنی وہ ثواب کر ہی نہیں سکتے. یہ نہیں کہ وہ ثواب نہیں کرتے، ثواب کر ہی نہیں سکتے. اس درمیان ایک مخلوق ہے جس کو اشرف المخلوقات کہا گیا اور تمام تر نعمتوں سے اس مخلوق کو نوازا، جس کو قوہ غضب سے بھی نوازا اور قوہ شہوت سے بھی نوازا اور قوہ اخلیہ سے بھی، کہ وہ مخلوق ثواب بھی کر سکتا ہے، ثواب بھی کما سکتا ہے، نیکی بھی کر سکتا ہے، گناہ بھی کر سکتا ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے ہدایت کے راستوں کو بتا دیا، اب اختیار تمہارے ہاتھوں میں ہے، چاہے نیک بن جاؤ چاہے برے بن جاؤ. آدم سے لے کر خاتم تک اور خاتم سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک یہ سلسلہ جاری ہے دو قوتوں کا. ایک قوت ہے قوت رحمانی، ایک قوت ہے قوت الہی، یا کہوں ایک قوت ہے قوت انسانی اور دوسری قوت ہے قوت شیطانی.
कुव्वते ताहूती कुव्वते हैवानी, और जाहिर सी बात है दोनों के मफाद अलग अलग हैं। जब दोनों के मफाद अलग अलग हैं तो दोनों में टकराव लाजिमी है। इसलिए देख रहे हैं जहां कहीं भी आदम हो वहां शैतान नजर आएगा, जहां कहीं मूसा हो वहां फिरौन नजर आएगा, जहां कहीं खतबुल मर्तबत हो वहां कुफारे कुरैश नजर आएंगे, जहां कहीं मौलाए कायनात हो वहां माविया नजर आएगा, जहां कहीं हुसैन हो वहां यजीद नजर आएगा। ये सिलसिला हमेशा से रहा है और रहेगा। जब हक को बातिल की जंग कभी खत्म होने वाली नहीं है, ये जंग जारी रहेगी। बस ये फैसला हमें करना है कि हक क्या है और बातिल क्या है, ये पहचाने पहले, और फिर हक का साथ दे और बातिल। हक का साथ देना इसका मतलब ये नहीं कि हम बातिल से परसर पैगार ना रहे, नहीं। हमारे यहां सिर्फ दो ही फ्रंट हैं, दो ही ताकतें हैं। एक ताकत का नाम हक है, एक फ्रंट का नाम है हक, एक फ्रंट का नाम है बातिल। तीसरी कुव्वत है ही नहीं। ये नहीं कह सकते कि हम ना हक के साथ रहेंगे और ना बातिल के साथ रहेंगे, दरमियान में रहेंगे। हम पीस मेकर्स हैं, ना हक का साथ देंगे ना बातिल का साथ देंगे, तो इसमें कोई आफियत नहीं है। आप 12 ज़ियारतों में पढ़ते हैं लानल्लाह उम्मतन ज़लमत का, लानत हो उस उम्मत पर जिसने तुम पर जुल्म किया, लानल्लाह उम्मतन क़त्लत का, लानत हो उस उम्मत पर जिसने तुम्हें कत्ल किया, लानल्लाह उम्मतन समिअत बिज़ालिका फ़रज़ियत बे, लानत हो उस उम्मत पर जिन्होंने सुना और खामोश रहे, राजी हो गए। यानी तीसरा फ्रंट जो कहता है ना हम हक के साथ रहे हैं और ना बातिल के साथ, हम बच गए, वो बचे नहीं है। हक का साथ ना देना यानी चुप रहना खुद बातिल के साथ होने के बराबर है। चुप रहना भी हक का साथ ना देना भी बातिल के साथ देने के बराबर है। तो आज भी जंग जारी है हक को बातिल की। आप देख रहे हैं दुनिया भर में माशाल्लाह आज तो फिजिकल जंग तो बहुत बढ़ती जा रही है। पहले तो बस कभी कभी रेयर जंगें होती थी, अब तो बहुत जंगें रोजाना हो रही हैं, तरह तरह की जंगें हो रही हैं। और अभी अभी खबरें मिली हैं कि पाकिस्तान में 2-4 धमाके हुए हैं, कई अफराद शहीद हो गए हैं। मैं फिर इससे पहले मैंने अर्ज किया उनका काम है रुकावट ईजाद करना, वो अपना काम कर रहे हैं, मगर हमारा काम क्या है? अपनी जिम्मेदारी को पहचानना। कहीं हमारी जिम्मेदारी के पहचानने और हमारी जिम्मेदारी पर अमल करने में कोताही ना होने पाए, ये हमेशा मद्देनजर रहे। उनका काम उनको करने दो। मैंने जैसा कि पहले भी अर्ज किया कि जितना वो दबाने की कोशिश करेंगे फजाइल अहले बैत और मसाइब अहले बैत उभर कर सामने आएंगे। करबला उरूज का नाम है, यानी 1,24,000 अंबिया के मुकाबले में ताहूती ताकतें जितनी कोशिशें की हक को दबाने की, वो शायद मजहूल रह जाती, मालूम न होता अगर करबला ना होती। करबला ने बातिल के चेहरों से निकाब को उठा दिया, बातिल अपनी बातिली शक्ल में सामने आ गया, अब छुपा ना सका, बातिल छुप ना सका। यही तो कमाल है करबला का। करबला का तन्हा तरीन कमाल यह है कि हक और बातिल को साफ साफ तरीकों से बता दिया कि अब कोई भी कहीं भी जब भी किसी भी खित्ते अर्ज में जहां कहीं भी अगर जानना चाहे बातिल क्या है, हक क्या है, किस तरफ हक है किस तरफ बातिल है, करबला को कसौटी बना ले, करबला को मीजान बना ले, क्राइटेरिया बना ले करबला को, तो बस उसके समझ में आ जाएगा हक क्या है बातिल क्या है। एक जमाना था जंगे जमल से पहले, जंगे जमल के आगाज होने से पहले एक शख्स आता है मौला कहनात की खिदमत में, अर्ज करता है मौला मैं क्या देख रहा हूं, एक तरफ उम्मुल मोमिनीन तल्हा जुबैर बड़े बड़े अकाबिर सहाबा, उनका रेपुटेशन था, आज 1400 साल गुजर चुके हैं, हमको सब चीज मालूम हो चुकी है, कोई चीज छुपी नहीं है, तो आप आराम से कह देते हैं कि दुश्मन था, ये गलत था, उसका कारनामा ये था। मगर उस जमाने में शायद हम भी होते तो हमारे जहनों में भी क्वेश्चन मार्क होता कि भाई ये क्या देख रहे हैं, एक तरफ तलहा जुबैर उम्मुल मोमिनीन इतने बड़े मुसलमान जो नमाजी थे हाजी थे, चेहरे पे दाढ़ियां थी, जाहिरी तौर पर नूरानी चेहरे नजर आ रहे थे, और एक तरफ आप है, किधर हक है किधर बातिल है, मेरी समझ में नहीं आता। तो मौलाए कायनात ने फैसला दे दिया, इसको सुनहरी अल्फाज में लिख लेना चाहिए, इन्नकल मलबूसुन अलैक, तुझे गलत फहमी हुई है, इन्नल हक वल बातिल ला तुरफान बे अकदार रिजाल
बड़े बड़े चेहरों से, लंबी लंबी दाढ़ियों से, नमाजों से, रोजों से, हज से, उम्र देने से, जकात देने से हक को बातिल पहचाना नहीं जाता, अफराद से हक को बातिल पहचाना नहीं जाता। इन्नल हक वल बातिल ला तुरफा ने बेअब्दारी रजाल, एरिफिल हक, पहले हक को पहचान ले कि माहियत हक क्या है, अहले हक खुद बहुत पहचाने जाएंगे, एरिफिल बातिल, बातिल को पहले पहचान ले, अहले बातिल खुद बहुत पहचाने जाएंगे। तो क्रिटेरिया बताया मौलाए कायनात ने कि ये हक का मीजान है कि तुम चेहरों से धोखा न खाना, नमाजों से धोखा न खाना, रोजों से धोखा न खाना, लंबी लंबी दाढ़ियों से धोखा न खाना। देखो कि उनका किरदार क्या है, किसके साथ है, कहां जा रहे हैं, हक का कितना साथ दे रहे। पहले हक को पहचानो कि माहियत है क्या चीज। तो अजीजों, सीरतुल नबी भी बस यही बताना चाहती है कि हक को पहचाने इंसान, इंसान अपनी इंसानियत की कद्र को जाने। इंसान अशरफुल मखलूकात है ना, बड़ी चीज है, मुबाहात किए खुदा ने, खुदा ने फख्र किया इंसान को खल्क करने के बाद, तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, कि मुझे प्राउड है, आई एम प्राउड ऑफ माय सेल्फ दैट आई क्रिएटेड सच ए क्रिएशन लाइक ह्यूमन बीइंग, इन इंसान को मैंने पैदा किया, मुझे बहुत बड़ा फख्र है। तो अल्लाह ने फख्र महसूस किया, तो अशरफुल मखलूकात है। छोटी सी बात है कि अगर आपका सेक्रेटरी या आपके मातहत जो काम कर रहा है आपसे, आपके ऑफिशियल टाइम के बाद आपसे कह रहा है कि आप पूरा अपना दिन भर जो कुछ किया है आप अपना अकाउंट दो मुझे, आपके मातहत जो काम कर रहा है, आपके मातहत है ना, आपके अंडर काम जो कर रहा है वो कह रहा है आपसे कि आपका अकाउंट दीजिए, कहां कहां गए, कहां कहां खर्च किया, क्या क्या किया आपने, तो आपको कितना किराया गुजरता है। भाई मैंने तुम्हें अपॉइंट किया है, तुम मेरे तहत हो, मेरे कंट्रोल में हो, मुझे आपका अकाउंट पूछना चाहिए, आप मेरा अकाउंट पूछ रहे हैं। बहुत तवज्जो चाहता हूं अज़ीज़ान मोहतरम। तो इंसान क्या है, अशरफुल मखलूकात है, एक तरफ मलक है जो सजदा करने वाले इंसान पर, इंसान मस्जिद मलाइका है, अपनी हैसियत को पहचाने इंसान, एक तरफ हैवान है जिसकी कोई हैसियत ही नहीं है, दूसरी तरफ मलक फरिश्ता जिसको हम बहुत एहतराम करते हैं, अपनी जगह एहतराम अपनी जगह, मगर इंसान से अफजल नहीं है, मलक इंसान से अफजल नहीं है। क्यों, कर मलक को सजदा करना पड़ेगा इंसान के सामने, इंसान मस्जिद मलाइका है। अब मलक आके पूछ रहा है मैं क्या किया, अपनी उम्र का क्या किया, अपनी जिंदगी का क्या किया, अपनी जवानी का क्या किया, अपने वेल्थ का क्या किया, जो आपके साथ थे उनसे कैसा सुलूक किया, आपके दोस्तों से क्या सुलूक किया, आपके घर वालों से कैसे सुलूक किया, पूछ रहा है कि हिसाब, नमाजें पढ़ी कि नहीं, रोजे रखा कि नहीं। ये इंसान की बात नहीं है भाई, चाहिए ये था कि इंसान अफजल है वो अकाउंट पूछे कि तुमने क्या किया, अब गलत पूछ रहा है कि तुम क्या कर रहे हो, तुमने क्या किया, अकाउंट दो। तो इसीलिए मासूमी ने कहा इंसान, बहुत तौजे चाहता हूं, इंसान अगर अपनी अहमियत को जान ले तो फिर कभी गुनाह की तरफ नहीं जाएगा। सुभानअल्लाह, अगर अपनी इज्जत को जान ले फिर कभी गुनाह की तरफ नहीं जाएगा। इसीलिए मासूम फरमाते हैं हासिबू क़ब्ल अन तुहासिबू, अपना हिसाब खुद कर लो, सेल्फ असेसमेंट कर लो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब फरिश्ते ले। होना यह चाहिए कि इंसान इतना क्लियर हो, इतना ट्रांसपेरेंट हो, जब कब्र में पहुंचे तो फरिश्तों को पूछने की जरूरत ही ना पड़े, पूछने की जरूरत ही ना पड़े। ये हकीकी मानों में इंसान की इंसानियत ये है कि इंसान अगर अपनी इंसानियत को अपना ले और अपना मुहासिबा सेल्फ असेसमेंट कर ले तो फिर उसे कोई जरूरत नहीं पड़नी चाहिए कि कब्र में जाएगा तो लकीर मुनकर उससे सवाल करे। शायर ने बहुत खूब कहा है, करते रहे सवाल नकीरैन कब्र में, करते रहे सवाल नकीरैन कब्र में, मैं चुप रहा और अश्के मिला बोलता रहा। नारे हैदरी, नारे हैदरी, सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। होना ये चाहिए कि हमें जवाब देने की जरूरत ना पड़े, इसलिए कि हम अशरफुल मखलूकात हैं। इसीलिए एक शख्स आता है मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में, और पूछता है मौला आप मासूम हैं, किस तरह मासूम हैं, कैसे गुनाह नहीं करते, मेरी समझ में नहीं आता, मुझे समझाइए कि आप किस तरह मासूम हैं। देखिए कल्ली में नाज बेकदरे उकूले हैं, अगर किस्मत का फलसफा बयान करते तो शायद ना समझ पाता। बहुत सीधे साधे अल्फाज इमरान ने समझाया,
पूछा उससे कि क्या तू कभी सोचता है कि इस गंदी नाली में जो पानी बह रहा है उसको पी ले, कभी तुमने सोचा है? वो कहता नहीं बोला, हर चीज मैं मेरे जहन में बात नहीं आती, मैं कभी नहीं सोचूंगा कि मैं जो पानी बह रहा है, गंदा पानी जो बह रहा है उसको मैं पी लूं। कहा क्यों? इसलिए मैं जानता हूं, मैं मारिफत रखता हूं, गंदा पानी है, मुझे बीमार कर देगा। तो इमाम ने फरमाया जिस तरह तुम इस गंदे नाली के पानी जो होता है उससे उसकी तरफ मारिफत रखते, हम तमाम गुनाह चाहे वो कबीरा हो सगीरा हो हत्ता की तरह क्या होना उसकी मारिफत रखते हैं, उसको इतना गंदा और पस्त समझते हैं। तो बस यही है कि इंसान मारिफत हासिल करे, गुनाह शनासी एक इल्म है और बहुत ही जरूरी इल्म है। हमारे यहाँ एक बहुत बड़े आयतुल्लाह गुजरे हैं, शहीद दस्तगीर, नाम सुना होगा, बहुत ही मशहूर आयतुल्लाह, बहुत ही मशहूर, और किताबें उनकी टचिंग हार्ट्स, यानी आप उनकी किताबों को पढ़िए ऐसा लगता है कि आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। माद किताब लिखा है, कयामत के बारे में किताब लिखा है, मौत के बारे में किताब लिखा है, ऐसा लिखा है इस बंदे खुदा ने, खुदा रहमत करे, ऐसा लिखा है गोया उन्होंने खुद महसूस किया हो। कभी कभी होता है हम एक इल्म देते हैं, एक नॉलेज देते हैं, कुछ कहीं पढ़ लिया, कहीं देख लिया, कहीं सुन लिया और बता दिया, ये और होता है। एक होता है खुद देखना। देखिए हमारे यहाँ तीन चीजों का एक मरहले है, स्टेजेस है इल्म के, स्टेजेस यूं बयान करते हैं हुकमा। एक होता है इल्मुल यकीन, इंसान जो है वो नॉलेज रखता है। मिसाल के तौर पर कहीं धुआं देखा दूर से, आपको इल्म मिला, नॉलेज मिली कि वहां पर कुछ आग जली है, धुआं देखकर आपने आग का इल्म हासिल कर लिया, आग को देखा नहीं आपने। इल्मुल यकीन, नॉलेज हुई आपकी, सिर्फ मालूम हो आपको, इल्मुल यकीन कहते हैं। दूसरी मरतबा यह होता है कि इंसान आयनुल यकीन, यानी वहां जाके आपने आग को देखा, जलते हुए शोलों को देखा, तो वो हो गया आयनुल यकीन। अब सिर्फ इल्मुल यकीन नहीं है, सिर्फ नॉलेज नहीं है, आयनुल यकीन देख लिया। और तीसरा मरहला ये है कि हक्कुल यकीन, यानी आपने अपने हाथ को टच किया आग से, आग की हरारत को महसूस किया, तो मालूम हुआ कि आग की हरारत क्या होती है, आग की मारिफत पूरी हो गई, हक्कुल यकीन है, ये है हक्कुल यकीन। मुश्किल तमाम हमारी ये है कि हम इल्मुल यकीन रखते हैं, कभी कभार आयनुल यकीन भी रखते हैं, मगर हक्कुल यकीन में हमारे पैर फिसल जाते हैं। एक छोटी सी मिसाल, क्या सब जानते हैं इस बात को कि मुर्दा डेड बॉडी हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी? सब मुत्तफिक है इस बात से कि डेड बॉडी हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी, ठीक है ना? अब हम में से कितने हाजिर हैं कि रात की तारीकी में अंधेरे में डेड बॉडी के साथ अकेले पूरी रात गुजारे? कितने तैयार होंगे? बस एक दो तो मतलब आपको हमको यकीन है। अलबत्ता ये भी बता दूं कि थोड़ा सा इब्तिदा में पहली मरतबा आप जब बैठेंगे तो आपके दिल में भी बहुत घबराहट होती है। क्यों घबराते हैं? घबराते क्यों हैं? जबकि जानते हैं इल्मुल यकीन है, ऐनुल यकीन भी है, यानी हमने मान लिया, जान लिया कि मुर्दा हमें तकलीफ नहीं पहुंचाएगा, मर्डर नहीं करेगा। जितनी भी तकलीफें होती जिंदों से होती है, मुर्दों से नहीं होती। मुर्दे बेचारे बहुत ही मासूम होते हैं, उनके यहाँ कोई क्राइम नहीं होता, पूरी तकलीफें जिंदों से होती है, जिंदगी है जो तकलीफ पहुंचाती है। तो यकीन है, मालूम हो गया, यकीन है, इल्मुल यकीन है और आइनुल यकीन, देखा हमने कि कहीं कोई मुर्दा किसी को मर्डर नहीं किया, किसी का कत्ल नहीं किया, तो फिर हमको यकीन नहीं है, यानी हम वहां जानते हुए भी बैठना नहीं चाहते, रहना नहीं चाहते, पसंद नहीं करेंगे, घबराहट होती है। क्यों? इसलिए कि हमको यकीन नहीं है। तो पूरे मसाइल यहीं पर अटकते हैं हमारे। कौन है जो हम में से न जानता हो कि नमाज का छोड़ना, नमाज का तर्क करना उसका अजाब कितना है? सब जानते हैं, यानी ये दो दो चार वाली मिसालें, कोई फिर इसको समझाने की जरूरत भी नहीं है। कौन है जो हम में से न जानता हो झूठ बोलना गुनाह है? चलिए उससे भी बढ़कर गीबत करने का सजा, गीबत करने की सजा क्या है कुरान में? अब सब जानते हैं सुनते हैं, मुर्दा भाई के गोश्त खाने के बराबर है। कौन है जो हम में से मुर्दा भाई का गोश्त खाए? जिंदा भाई तो छोड़िए, मुर्दा भाई का डेड बॉडी, डेड फ्लैश आप खा रहे हैं, कोई पसंद करेगा? नहीं करेगा। तो इल्मुल यकीन है, ऐनुल यकीन भी है, मसला यह है कि हमने देखा नहीं, यानी महसूस नहीं किया उस अजाब को। अगर महसूस करते तो कभी ये काम अंजाम न देते। पैगंबर इस्लाम की खिदमत में चंद औरतें आई, रमजान का महीना था, पैगंबर इस्लाम ने सामने खजूर रखे, कहा इसको तनावर करो,
तो ने कहा या रसूल अल्लाह माह रमजान है, हम रोजे से हैं, ये क्या आप फरमा रहे हैं? आप तनाव, आपका रोजा कहाँ है? आपने रोजा खा लिया? या रसूल अल्लाह आपने कहा देखा रोजा हम खा लिया, हम तो रोजे से हैं। कहा अभी आपने गीबत की, मुर्दा भाई का गोश्त खाया। मुर्दा भाई का गोश्त खा सकते हो, ये खजूर नहीं खा सकते। समझाने का एक तरीका होता है कि इंसान ऐनुल यकीन जब तक हासिल नहीं करता और हक्कुल यकीन जब तक हासिल नहीं करता, उस वक्त तक इंसान महसूस नहीं करता कि वहां है। इंसान जब तक वो हासिल नहीं करता हक्कुल यकीन, तो उसको अमल से कोई चीज को रोक नहीं सकती, यानी इंसान गुनाह की तरफ आगे बढ़ता है। आयतुल्लाह दस्तगीर जो किताब, जिन किताबों को लिखा है माशाल्लाह, ऐसा महसूस होता है कि वो वहां महसूस करके लिख रहे हैं। आयतुल्लाह दस्तगीर ने किताब लिखा है जिसका नाम है गुनाहाने कबीरा। एक अजीब बात उनके मुताबिक नकल फरमाते हैं कि वो एक मरतबा किसी फंक्शन में अटेंड थे और अनाउंसर साहब ने उनको इस तरह बुलाया कि अब आपके सामने साहेब गुनाहाने कबीरा खिताब फरमाने आएंगे। साहेब गुनाहाने कबीरा खिताब फरमाने आएंगे। तो वो उठे और कहा भैया हमको इस तरह मत बुलाओ, साहेब किताब गुनाहाने कबीरा कहो, साहेब गुनाहाने कबीरा नहीं है। तो गुनाहाने कबीरा इतनी मशहूर किताब हो गई, उनका नाम उस किताब के साथ जुड़ गया। तो लिखने का पर्पस क्या है? मकसद यह है कि जब तक गुनाह शनासी ना हो, इंसान गुनाह से बचेगा कैसे? दुश्मन से, दुश्मन की आगाही ना हो तो दुश्मन से कैसे बचे? तो गुनाह दुश्मन है। आदा आदुवे, कैसे दुश्मन है? आदा आदुवे नफ्स कंदती बैना जंबैक। मौला फरमाते हैं कि सबसे बड़ा तुम्हारा दुश्मन वो नहीं जो आपके मुकाबले में खड़ा होता है, नहीं उसको तो मार सकते हो। सबसे बड़ा तुम्हारा दुश्मन तुम्हारा नफ्स है जो तुम्हारे पहलू में है और तुम उसको पाल रहे हो और तुम्हारी पूरी वीक पॉइंट्स को जानता है, पूरी वीक पॉइंट्स को जानता है। कहां आप फिसलोगे, कहां आप में झोल पाई जाएगी, कहां आप फंसेंगे, सब कुछ जानता है। तो आधा आदू में नफ्स का नदी बहना जमे, इसकी पहचान बहुत जरूरी है। जब तक इंसान उसके दुश्मनों को ना पहचाने जो उसके कमीन में रहते हैं और उससे परहेज ना करे, उस वक्त अपनी इंसानियत को जिला नहीं बख सकता। बस अंबिया का मकसद ही यही है। सीरत अंबिया में बहुत सी चीजें आपको मिलेंगी। मुसलमान बहुत माशाल्लाह बड़े शौक से अमल भी करते हैं। सूरमा लगाना सीरतुल नबी में से है। चलिए माशाल्लाह जो सूरमा लगाता है यकीनन उसको सवाब मिलता है, आंखों में जिला मिलती है। ये भी बता दूं कि कोई भी मुस्तहब अमल शरीयत में नहीं है जिसका फायदा ना हो। कोई भी मुस्तहब अमल शरीयत में नहीं है जिसको जिससे फायदा ना हो, और कोई भी मकरूह अमल शरीयत में नहीं है जिसका नुकसान ना हो। फलसफा जो अहकाम का यूं बयान फरमाते हैं, जो मसलहते शदीदा हो उसको वाजिब करार दिया है, ऐसी जरूरत जिसके बिना आप जिंदा नहीं रह सकेंगे, मतलब जिंदा मतलब इंसानी जिंदगी, उसको वाजिब करार दिया खुदा ने। मफसदे शदीदा यानी ऐसी मफसदा यानी ऐसी तकलीफ जिससे आप जिंदगी इंसानी जिंदगी नहीं गुजार सकेंगे, जिसको छोड़ने के बगैर, उसको हराम करार दिया खुदा ने। जो मसलहते खफीफा हो उसको मुस्तहब, जो मकसद है खलीफा उसको मकरूह, जिसमें कोई मकसदा और कोई मसलहत तो उसको मुबाह करार दिया, हमारे इख्तियार में दे दिया। अलबत्ता यह भी बता दूं कि इंसान चाहे तो हर मुबाह अमल को मुस्तहब में बदल सकता है। इसीलिए कहा जाता है आलिम की दो रकत नमाज जाहिल की 70 या बाज रिवायतों में 70,000 रकत से अफजल है। क्यों? इसलिए वो गुरु को जानता है किस तरह अमल करे, वो ज्यादा उठना बैठना मेहनत नहीं करता। कहां गुर उसका जो होता है जो ट्रिक उसको पहचान लेता है। हर मुबाह अमल को आप मुस्तहब में बदल सकते हैं। मिसाल के तौर पर खाना खाना क्या है? खाना मुबाह है, आप चाहे तो खा सकते हैं चाहे तो छोड़ सकते हैं। अलबत्ता उसके भी अहकाम है कि आप आपकी जिंदगी को खतरा हो तो वाजिब बन जाएगा। आम तौर पर यही खाना जो मुबाह है आप इस नियत से खाएंगे, परवरदिगार मैं इस खाने को खाता हूं ताकि मेरे बदन में ताकत हो, ताकि मैं तेरी इबादत कर सकूं, तो ये आपका खाना। फिर बिस्मिल्लाह और पूरे आदाब के साथ खाए और खाने के बाद कहे शुक्रन लिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो खाना उसका ना करना मुबाह है बल्कि मुस्तहब अमल है। सोना पर जिसको हम लोग नहीं समझते उसमें इबादत हो, सोना मुबाह है, आप सो सकते हैं जितना चाहे सो सकते हैं, बता अगर बहुत सो जाए तो दिल मर जाएगा, ना सोए तो दिमाग मर जाएगा। इंसान का बैलेंस रखना जिंदगी में बहुत जरूरी है।
तरह जो मुबाह है नियत करे, वुजू करे इंसान और नियत करे परवरदिगार मैं इस्तराहत करता हूं, सोता हूं ताकि मुझे कुव्वत फिर से मिले, ताकि मैं उठूं तो तेरी इबादत करूं। तो यही सोना आपका इबादत। आप सो रहे हैं मगर फरिश्तों को बेकार नहीं छोड़ा, फरिश्ते लिख रहे हैं आपके सबनामा अमाल में सवाब लिख रहे हैं। फरिश्तों को कभी भी बेकार मत रखिए, मसरूफ रखिए, इसलिए हम वो पेड़ है ना, अल्लाह की तरफ से पेड़ है, वो हमारे लिए पैदा किया खुदा ने उनको कि वो नामे अमाल को लिखते जाएं। अलबत्त मसरूफ रखिए नेकी लिखने में, बुराई लिखने में मसरूफ मत रखिए, फिर उसको मिटाने बहुत तकलीफ होगी, बहुत तकलीफ होगी। मिलजुल के सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले वहां, उनकी सीरतें इंसान को जिला बख्शती हैं, इंसान की इंसानियत को परवरिश देती हैं, परवान चढ़ाती हैं, कमाल तक ले जाना चाहती हैं। पैगंबर की रहमत, पैगंबर देखिए पैगंबर कितनी शफकत रखते थे, शफीक थे अपनी उम्मत के लिए, थे बाप थे, अना वाली ना बवा उम्मत ही बाप थे, कितनी शफकत थी कि वो चाहते थे हर एक मोहम्मद बन जाए। ये बहुत बड़ी बात है, ये हमारी कमजोरी है, हमारी बदबख्ती है कि हम साथ नहीं दे रहे हैं। वो इतनी कोशिश कर रहे थे, इतना चाहते थे कि हर एक मोहम्मद बन जाए, तो इतनी कोशिश में लगे हुए थे, मगर अफसोस कि इंसान साथ नहीं दे रहा है। तो मुसलमान बाज सीरतों पर अमल करते हैं, माशाल्लाह, सुरमा लगाना, चलो सफेद कपड़े पहनना बहुत अच्छी बात है, सफेद कपड़े पहनना मुस्ताहब है, सीरत है, शहद का खाना, पैगंबर खुद फरमाते हैं तीन चीजें आपकी दुनिया से, आपकी दुनिया से क्या फरमा रहे हैं, आपकी दुनिया से, मालूम है वो यहाँ के नहीं है, वो वहां के हैं, ये दुनिया आपकी है, आपके लिए अजीज है, उनके लिए अजीज नहीं है, उनके लिए जिंदान है। वो फरमाते हैं आपकी दुनिया से तीन चीजें मुझे बेहद पसंद है, एक शहद, शहद मुझे पसंद है, दूसरे खुशबू, खुशबू मुझे पसंद है, तीसरे औरत मुझे पसंद है। उसके सही माना लेंगे तो ये कि औरत धूल के मानिंद है, उसका एहतराम करना जरूरी है, कहीं ऐसा ना हो कि हम औरत को गलत तसव्वुर करें और ये तसव्वुर करें कि हमारी खिदमत के लिए आई है, तो यही तो बिगड़ती है। जब जो चीज वज़्उ शय अला गैर मौदही, उस जगह से हटाकर दूसरी जगह रखना, यह खुद जुल्म है। अगर औरत को जो एहतराम देना चाहिए वो एहतराम न दे तो ये भी बहुत बड़ा जुल्म है। तो पैगंबर फरमाते तीन चीजें तुम्हारी दुनिया से मुझे पसंद है। तो माशाल्लाह मुसलमान खुशबू बहुत लगाते हैं, शहद भी खाते हैं, शादियां भी माशाल्लाह करते हैं, सब कुछ होता है। तो क्या पैगंबर इस्लाम सिर्फ यही सीरतों को बताने आए थे? मुसलमान मामूलन कुछ आयतों को आयतों पर अमल करता, कुलू व शरबू खाओ पियो, माशाल्लाह कुरान कह रहा है, इनकरेज कर रहा है खाओ पियो, बेहतरीन डिशेस बनाओ खाओ पियो, मगर जरा सा आगे भी तो पढ़िए, वला तुसरिफू भी तो पढ़िए, खाओ पियो इसराफ मत करो। यानी क्या है, दो तरीकों से इसराफ हो सकता है, एक ये कि इतना खा लिया, एक तो खाना भी वेस्ट हुआ, दूसरा तो पेट भी वेस्ट हुआ। इंसान का एक लिमिट होता है, उससे अगर एक्सेस करेगा तो फिर वो उसका फायदा नहीं होगा, उस फूड का, उस खाने का फायदा नहीं होगा, उसका नुकसान होगा उल्टा। तो बैलेंस रखना जिंदगी में बहुत जरूरी होता है, जब बैलेंस टूट जाए तो इंसान ना बदन के एतबार से कामयाब हो सकता है, यानी फिजिकली वो फिट नहीं हो सकता, और ना रूह के एतबार से, दोनों एतबार से फेल होगा। तो पैगंबर इस्लाम की सीरत जाहिरी तौर पर भी बहुत सी चीजों को बताया, यहां तक कि जुमे का गुस्ल बाज रिवायतों में है कि जो शख्स मुरतब बिला नागा जुमे का गुस्ल करता है उसकी कब्र में उसकी लाश सड़ती नहीं है। बहुत बड़ी चीज है ना, आगे मैंने अर्ज किया कोई मुस्ताहब अमल ऐसा नहीं है जिसका फायदा ना हो। फायदा कभी कभी कैश इसी दुनिया में, कभी कभी क्रेडिट बाद में, अलबत्त कैश क्रेडिट हमारी निगाहों में, हकीकत में जो कुछ दुनिया में मिलता है वो क्रेडिट है, उसका कोई भरोसा भी नहीं है। जो आखिरत में है वो कैश है, वो मल्टीपल होके मिलता है। पैगंबर इस्लाम अपने असहाब के साथ पिकनिक मनाने गए, जिंदगी की जरूरतों में से एक जरूरत पिकनिक, चलो तफरी, सालिम तफरी, शरीयत के हुदूद में रहते हुए तफरी, असहाब को लेकर गए। जाहिर सी बात है वक्त खाने का वक्त है, अरब है माशाल्लाह, बगैर गोसपंद बगैर दुम्बे की कैसे गुजारे, गोसपंद तैयार हुए,
पैगंबर ने कहा हम तो खा रहे हैं, मगर इन जो देहातों में लोग रहते हैं उनका भी ख्याल करें, जाओ इनको पहले तकसीम करो। गोश्त ले गए लोग, गोश्त तकसीम करके आए वापस। वापस आके कुछ बचा हुआ गोश्त को पैगंबर की खिदमत में रखा और कहा या रसूल अल्लाह बस यही बचा है। या रसूल अल्लाह यानी हमने अपना टास्क अंजाम दे दिया, हमने तकसीम कर दिया, बस यही बचा है। पैगंबर ने कहा वमा इंदकुम यनफुत वमा इंदल्लाह बातिन, जो कुछ तुमने दे दिया वो बच गया, जो वापस लाए हो वो तो फड़ा हो गया। जो अल्लाह की राह में दे दिया वो सेफ हैंड में पहुंच चुका है, वो मल्टीपल होकर आपके पास आएगा। ये मत कहो कि यही बचा है, नहीं, ये फना हुआ है, वो बच गया जो देकर आ चुके हो। देखिए सोचने का अंदाज कितना फर्क होता है, हमारे सोचने का अंदाज, पैगंबर के सोचने का अंदाज बहुत फर्क है। तो हमारे सोचने के अंदाज को पैगंबर के सोचने के अंदाज से मिलाए और हम उनकी इत्तेबा करें, यही सीरत है। ऐसी भी चीज नहीं जो हम लोग सोचते हैं वो सीरतुन नबी बहुत बड़ा लफ्ज है, एक अनटच एंड अनरीचेबल चीज, ऐसी भी नहीं है हमारे लिए। देखिए मैंने अर्ज किया कि कुरान बहुत बुलंद था, उतारा गया किस लिए? हमारे लिए, यानी हमारी मजबूरी है, हम ऊपर नहीं जा सकते तो कुरान को उतारा गया। पैगंबर नूरी मखलूक वहां के उतारा गया, उनको नाजिल किया गया, भेजा गया, क्यों? इसलिए कि हम वहां जा नहीं सकते थे, पैगंबर को भेजा गया। खुदा कितना स्टैंडर्ड को गिरा रहा है हमारे लिए, नबी को भेज दिया, ऊपर से भेज दिया। अपने हम सर तीसरा बाप होता है, शफीक बाप अपने बच्चों से खेलता है, छोटे छोटे बच्चों से, कभी अपने को घोड़ा बना लेता है, सवार कर लेता है, कभी इस तरह की आवाजें निकालता है, उसके लिए जेब नहीं देती ताकि बच्चा खुश हो। भाई यही पैगंबर बाप होता है, इलाही बाप होता है, अपने स्टैंडर्ड को उतार दिया और लोग समझने लगे ये अपने जैसा है। ये बहुत बड़ा जुल्म है पैगंबर पर कि अगर हम कहें अपने जैसा है, भाई बाप है, अगर बाप बच्चों से खेल रहा है तो इसका मतलब है नहीं कि बाप बच्चा हो गया, नहीं, ये बच्चे की खुशी के लिए बाप अपने आप को बच्चा बना रहा है, तो बच्चा समझ ले ये बच्चा है, तो ये बच्चे की गलत फहमी है। अगर मुसलमान, अगर पैगंबर इस्लाम अपने आप के स्टैंडर्ड को गिरा रहे हैं और हमारे साथ खेल रहे हैं शफीक बाप बनकर, इसका मतलब ये नहीं कि पैगंबर हम जैसे हो गए, नहीं, पैगंबर पैगंबर है। इसीलिए पैगंबर इतनी सादगी के साथ जिंदगी गुजार रहे थे कि लोगों को शुबा होता था। कभी कभी होता है, देखिए हैबत होती है इंसान की, बात आप मिनिस्टर से मिलने जाए या प्रेसिडेंट से मिलने जाए, कभी कभी बात इलाकों में होता है, आप जाएंगे तो आपकी लुकनत पड़ जाएगी ना, ऐसे माहौल क्रिएट करते हैं कि आदमी कितने दरवाजे पार करके जाएगा, कितने सिक्योरिटी पार करके जाएगा, धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि ये बहुत बड़ा आदमी है, हालांकि वो कुछ है नहीं, हम जैसा ही है, कुछ बड़ा आदमी नहीं है। पैगंबर की सादा जिंदगी ने लोगों को धोखे में डाल दिया था। इतना सादा, एक शख्स आता है पैगंबर के सामने गुफ्तगू के लिए, अपनी जबान को खोलना चाहता है मगर नहीं खोल पाता, पैगंबर फौरन उसको गले से लगा लेते हैं और कहते हैं क्यों डर गया, जो तू खाता है मैं भी वही खाता हूं, जिस तरह तुझे एक मां ने जना है मुझे भी एक मां ने जना है, बात कर, आसानी से बात कर। उस सलातीन की सीरत और है, पैगंबर की सीरत और है। इतना सादा मिजाज कि जब अस्हाब के साथ बैठे रहे, नाशनास बारिश हुआ तो पहचानना मुश्किल होता कि पैगंबर कहां पर तशरीफ फरमा है। वो एक नूर था जो जल करता कि यहां पर पैगंबर है, वरना आम हालात में पैगंबर को पहचानना मुश्किल होता। इतनी सादा जिंदगी गुजार रहे थे पैगंबर इस्लाम। यहां तक कि लोगों ने जब पैगंबर से बातें करना शुरू की तो बात किस तरह करते हैं, पैगंबर यहां भी देखो, हमारी तरफ भी देखो। अल्लाह ने आयतों को नाजिल किया, एजुकेट किया, भाई पैगंबर से बात करने का सलीका भी तो होता है। अगर पैगंबर अपनी सादा मिजाजी से काम ले रहा है, इसका मतलब ही नहीं कि आप कैसा हो गया, तुम बुलाते हो जिस तरह हम लोगों को, आम लोग एक दूसरे से बुलाते हैं, आओ इधर, अभी इधर आओ, इस तरह पैगंबर को बुलाने लगे। तो पैगंबर ने कहा पैगंबर से मत कहो राना हमारी तरफ देखो, बल्कि पैगंबर से को उम्बुरना, एक नजर करम करो, एक लुत्फ इस तरफ भी हो। भाई पैगंबर से बात करने का सलीका होता है। धीरे धीरे एजुकेट किया इस मुआशरे को, बताया कि भाई एक कुछ लिहाज होता है, एक रहबर है, एक बुजुर्ग है, कौम का फिदाकार है, कौम को बताने वाला है, कौम को सुधारने वाला है, हादी है, रहबर है, उसका एहतराम अलग होना चाहिए। आप आपस में जिस तरह बातें करते हो उस तरह पैगंबर से बातें नहीं करना चाहिए। पैगंबर से मिलने के लिए इतनी सादा जिंदगी, देखिए कोई सिक्योरिटी गार्ड वगैरह इस तरह कोई इंतजाम नहीं था वहां पर। मौलाए कायनात जो हमेशा ताक में रहते थे कोई पैगंबर हमला ना हो,
वो भी कोई किसी को महसूस भी नहीं होता था। आने वाले आते जब चाहा दिल में दखल बात किया, या रसूल अल्लाह आपसे कुछ काम है। भाई पैगंबर उसके लिए भी इस्तराहत का वक्त चाहिए। रात भर इबादत करने वाला पैगंबर दिन भर तुम्हारी खिदमत कर रहा है, थोड़ा तो उसके लिए इस्तराहत का टाइम दो। धीरे धीरे इन जाहिल अरबों को पैगंबर इस्लाम सलीका सिखा रहे हैं। गोया खुदा पैगंबर के जरिए से कुरान में सलीका सिखा। कुरान उठा के पढ़िए, सूरह हुजुरात पढ़िए, उसमें तालीम दी गई है पैगंबर से गुफ्तगू करें तो जिस तरीके से गुफ्तगू करें। गोया एक पैगंबर से मखसूस नहीं है। हमने कहा अव्वलना मोहम्मद, आखिरना मोहम्मद, औसतना मोहम्मद, कुलना मोहम्मद। इन्हें पैगंबर से गुफ्तगू जो यहां बताई जा रही है कुरान में, इन्हें हर इमाम से गुफ्तगू करें तो किस तरह गुफ्तगू करें, ये सलीका है। तो पैगंबर इस्लाम आए इंसान को इंसानियत सिखाने के लिए। तो हम समझे कि भाई पैगंबर हम जैसे हैं, छोटी छोटी जो मुस्ताबात हैं उस पर हम चिपक गए। जो असली बातें थी, जिस मकसद के लिए पैगंबर मबूस हुए, उसको हमने भुला दिया। नतीजा क्या निकला? हमारी नमाजें उसका उसकी शक्ल रह गई, रूह खत्म हो गई। अस्सलातु तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। नमाज का फलसफा क्या है? नमाज इंसान को बुराइयों से, इनडिसेंसी से बचाती है, दूर करती है। मैंने कल की मजलिस में अर्ज किया कि आमाल की कबूलियत को जानना चाहते हो तो कब्र में जाने की या हश्र में जाने की जरूरत नहीं है। अभी अभी आप देख सकते हो, नंबर दे सकते हो, कितने नंबर ले सकते हो सकता है एक आध नंबर इधर उधर हो, मगर नंबर दे सकते हो। क्या नमाज की कबूलियत जानना चाहते हो कि तुम्हारी नमाज कबूल हुई है नहीं हुई है? दूर जाने की जरूरत नहीं है। ये देख लो कि नमाज का फलसफा क्या है। अस्सलातु तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। नमाज इंसान को बुराइयों से बचाती है। नमाज पढ़ते हो, देखो कितना बुराइयों से दूर होते हो। जितना बुराइयों से दूर होते हो उतनी नमाज आपकी कबूल हो गई। या यूं कहो, अगर बुराइयों से हमें नमाज दूर कर रही है तो नमाज है। अगर नमाज अपनी जगह, बुराइयां अपनी जगह, तो नमाज नमाज नहीं, आदत है। इसीलिए मैंने अर्ज किया पैगंबर इस्लाम की हदीस को कि अफजलुल इबादा गलबतुल आदा। बेहतरीन इबादत क्या है? अपनी आदतों पर गालिब आना। कभी कभी इंसान बुरी आदत का मुलविस हो जाता है। मैंने अर्ज किया बाद लोग सिगरेट पीते हैं, बुरी आदत है, बेहरा छोड़ देंगे, मगर बाद लोगों को अच्छी आदत पड़ जाती है। नमाज की आदत पड़ गई, नमाज नहीं पढ़ता तो खाना नहीं खाता, उसको बेकरारी होती है। पैगंबर फरमाते हैं ये नमाज नमाज नहीं है, ये आदत है। आदत को इबादत में बदलो। मैं छोटी मिसाल दूंगा ताकि बात वाज़े हो जाए। एक शख्स था जो हर नमाज में, जमात नमाज में जो फरीक होता, पहली सफ में खड़ा होता, पहली सफ में बिल्कुल इमाम के पीछे। एक मर्तबा देर हो गई, आखिरी सफ में खड़े होना पड़ा। अब वो कंफर्टेबल नहीं है, अजीब सा लग रहा है, भाई कहां खड़ा हो गया, क्या नमाज है, क्या हो गया। जब नमाज खत्म हुई, इमाम से पूछा उसने कि भाई स्त्री में इस तरह मेरी कैफियत थी, तो इमाम ने फरमाया अगर तू चाहता है कि तेरी नमाज मकबूल बारगाह इलाही हो, जितनी नमाजें इससे पहले पढ़ी उसकी कजा कर। क्यों? का मालूम हुआ कि तू अपने स्टेटस के लिए नमाज पढ़ रहा है, अल्लाह के लिए नहीं। आदमी कंफर्टेबल नहीं होता तो वो नमाज नमाज नहीं, वो आदत है। तो अच्छी आदत पड़ गई, किसी को बुरी आदत, किसी को अच्छी आदत। तो अच्छी आदत भी पैगंबर को पसंद नहीं है। अच्छी चीज भी अगर आदत बन जाए तो उसका फायदा नहीं होगा, उसको इबादत में कन्वर्ट करना होगा। यदि वो इस तरह बजा ला है कि आदमी को पहली सफ में खड़ा हो या आखिरी सफ में खड़ा हो या बीच में खड़ा हो, फर्क महसूस ना हो। अल्लाह की इबादत के लिए जब खड़ा होता है तो समझा सलातु मेराजुल मोमिन। मोमिन जमीन पर नहीं होता, मेराज पे होता है। नमाज पे होता है तो जमीन पर नहीं होता, मेराज पे होता है। चाहे पहली सफ में खड़ा हो, आखिरी सफ में खड़ा हो, उसके लिए कोई फर्क नहीं होना चाहिए। तो अजीजो यही है सीरत पैगंबर कि पैगंबर ये बताना चाहते हैं कि देखो जाहिर पर मत चिपको, रूह को देखो, हकीकत को देखो, उसके फलसफे को देखो। जब तक रूह इबादत समझ में ना आए, इबादत इबादत नहीं बल्कि आदत बन जाएगी। इबादत को इबादत करना हो तो रूह इबादत को समझो।
अब मौला हुसैन फरमा रहे हैं इन्नमा खरजतु लितलब इस्लाह फी उम्मत जद्दी, मैं निकल रहा हूं, मेरा पर्पस क्या है, कियाम का मकसद क्या है, उम्मत रसूलुल्लाह की इस्लाह। मीना में एक साल पहले सन 60 हिजरी में मौला एक बड़ा खेमा नस किया, इंटेलेक्चुअल्स और उलमा को बुलाया, उस जमाने के माविया का दौर था, इंटेलेक्चुअल्स और उलमा। तो हफुल उकूल एक बहुत अच्छी किताब है जिसमें 14 मासूमीन के पूरे सिलेक्टेड अहादीस हैं, बहुत ही उम्दा अहादीस को सिलेक्ट किया है। उसमें खुतबा नकल है कि मौला मीना में आम लोगों के लिए नहीं, उलमा और इंटेलेक्चुअल से खुतबा दे रहे हैं। उस खुतबे में एक जुमला इरशाद फरमाते हैं कि देखो अगर माविया इस वक्त तख्त पर बैठा है तो ये इसके जिम्मेदार तुम लोग। किसे कह रहे हैं? उलमा और इंटेलेक्चुअल्स। वो एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, उस कॉन्फ्रेंस में मौला खिताब फरमा रहे हैं, उसमें इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर माविया तख्त खिलाफत पर बैठा है तो उसके कसूरवार, उसकी जिम्मेदारी तुम्हारे कदमों पर है। क्यों? इसलिए कि तुमने अम्र बिल मारूफ और नहि अनिल मुनकर के अहम फरीजे को छोड़ा, लोगों ने उसकी अहमियत को नहीं जाना, अब लोगों को फर्क नहीं पड़ता माविया तख्त पर बैठे यजीद तख्त पर बैठे, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कसूर किसका है? उलमा का और इंटेलेक्चुअल्स का। अगर इस्लाम को उलमा सही समझ लिए होते, इंटेलेक्चुअल सही समझ लिए होते और उस अवाम तक पहुंचाते जो फरीजा है, अवाम में मैच्योरिटी होती तो सवाल ही ना पैदा होता कि माविया जैसा खबीस तख्त खिलाफत पर बैठे। देखिए रहबर से कौम होती है और कौम से रहबर होता है, ये तयशुदा फैसला है। अच्छा रहबर बुरी कौम पर कभी मुसल्लत नहीं हो सकता, अच्छा रहबर बुरी कौम पर मुसल्लत नहीं हो सकता, या बुरी कौम अच्छे लीडर को कभी नहीं चुन सकती, ये तो रुकन है। यानी सालेह रहबर की जरूरत है माशरे की तरक्की के लिए, माशरे की हिदायत के लिए, और सालेह कौम की जरूरत है। कौम रहबर पर भरोसा करे और रहबर पूरी जिम्मेदारी के साथ, पूरे ज़ोहद तक्वा के साथ उस कौम को आगे ले जाए, तब यह कौम इस्लामी मुआशरा कहलाती है। वरना एक रुकन भी गायब हो तो इस्लामी मुआशरा नहीं बन सकता। मौला कायनात जैसा सालेह रहबर, इमाम हसन हसन मुस्तफा जैसा सालेह रहबर, मगर कौम किधर जा रही है? मौला कायनात जब जंग के लिए बुलाते हैं, सर्दी के जमाने में लोग कहते हैं तो अभी आपको जंग क्या पड़ी है, सर्दी का जमाना है, थोड़ा सा इस्तराहत तो कर लेने दो। जब गर्मी का मौसम आता है जंग के लिए बुलाते हैं तो कहते हैं भाई अब तो फसलें काटने का जमाना है, अपने अपने अनाज को इकट्ठा तो करने दो। इस कौम पर मौला कभी हुकूमत नहीं कर सकते। अली जैसा शख्स ऐसी कौम पर हुकूमत नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि कौम में वो दम नहीं है कि समझ सके कि भाई सलाह किस में है। अगर हमने इमाम को चुन लिया है, अगर ये इमाम है तो इमाम की हुकूमत होनी चाहिए, अगर हम मनवाने लगे तो फिर कौन इमाम हुआ? अगर हर एक बोलता जाए और इमाम सुनता जाए तो इमाम कौन है? पब्लिक इमाम होगी। तो यही तो कंफ्यूजन है। तो लोगों ने बार बार ये चाहा कि मनवाए, इमाम का तकाजा ये, इमामत का तकाजा ये है कि वो इमामत करे, लोगों की बात को ना माने, इलाही बात को लोगों तक पहुंचाए, मगर यह कंट्रडिक्शन था। तो मौला कहना ने क्या फरमाया? आखिरी दुआ, हाथों को बुलंद किया, मशहूर है, बहुत मशहूर दुआ है। मौला ने फरमाया परवरदिगारा मुझे इस कौम से उठा ले, मुझे इस कौम से उठा ले, इस कौम पर ऐसा मुसल्लत कर जो इनके शाया निशान है। अल्लाह अकबर, एक मासूम की दुआ है, मुझे इस कौम से उठा ले, इस कौम पर ऐसा मुसल्लत कर जो इनके शाया निशान है। क्या हुआ? चंद साल गुजरे, खालिद इब्ने वलीद जूते पहनकर मेंबर पे चढ़ा इसी कूफे में, कहता है
सलाम अलैकुम। लोग ये शराबी भी है, जूते पहनकर मेंबर पे गुस्ताखी कर रहा है, इसका सलाम का जवाब कैसे दे? अरब ट्रेडिशन है, अगर कोई ना साले फर्ज हो तो उसके सलाम का जवाब नहीं देता। सब खामोश, मजमा भरा है मस्जिद में, गौर से सुनिएगा। उसने कहा सलाम अलैकुम, लोग सब खामोश, कैसे जवाब दें? तलवार को जोर से खींचा, उसने कहा सलाम अलैकुम, सब ने हाथों को बुलंद करके कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो उसने कहा अगर बातों से नहीं मानोगे तो ये तलवार मनवाएगी। देखा अंजाम, अली जैसे रहबर का साथ न देने का अंजाम यही है कि खालिद इब्न वलीद जैसा मलऊन मेंबर पर सवार होगा और बातों को मनवाएगा, तलवार के जरिए से मनवाएगा। कितने कटे? हजारों कटे, हजारों कट गए। ये तो तारीख की मिसाल, मैं जिंदा मिसाल दूंगा। जब बाकर सदर, शहीद बाकर सदर ने आवाज दी थी इराक में सद्दाम के दौर में, आवाज दी थी उठो अब क्याम का वक्त है, तो लोग घरों में बैठे थे। नतीजा क्या हुआ? बाकर सदर तो अपने अपनी अपना मुज ले लिया, अपनी उजरत ले ली। शहादत से बढ़कर और कौन सी उजरत हो सकती है? उजरत ले ली उन्होंने, मगर नतीजा क्या हुआ? कितने मौत की घाट उतार दिए गए, कितने नंबर बहुत मिलियंस में जा रहा है। देखिए आजादी आपको कोई तोहफे में अता नहीं करेगा, आपको आजादी छीनना पड़ेगा, अपना हक को छीनना पड़ेगा, जिहाद करना पड़ेगा। जब जिहाद की जरूरत हो तब, अगर जिहाद ना हो तो बाद में पछतावा होगा। यही तो है तिम्मा इब्न आदि। तिम्मा इब्न आदि कौन है? बहुत अच्छे शायर हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम के बहुत अच्छे शायर, बहुत अच्छी शख्सियत, बहुत अच्छी मुज़ाकरात में, डिबेट में एक किताब से मैदान थे। मौला हुसैन जब कूफे के करीब पहुंच रहे थे, त्रिम्मा कूफे से आ रहे थे बाहर, मुलाकात थी मौला की, मौला ने कहा साथ हो जाओ हमारे, तो त्रिम्मा कहते आका हम कूफा ना चाहिए, मैं अभी कूफा से आ रहा हूं, हालत बहुत खराब है, लोग आपके मुखालिफ हो चुके हैं, फौजें आ रही हैं हजारों की तादाद में, आप उनसे नहीं लड़ पाएंगे। हां आप यमन चले जाइए, मैं 10,000 शमशीर जन फराहम कर सकता हूं। बहुत तवज्जो चाहता हूं अजीजों, कहां कहां इंसान लफ्जिश पाता है। ये जरूरी नहीं कि खता दुश्मन से हो, बुरे आदमी से हो, कभी कभी खता अपनों से भी होती है। वक्त वक्त पर सही डिसीजन ना ले इंसान तो फिर जिंदगी भर पछतावा होगा। त्रिम्मा इब्न आदि बहुत बड़ी शख्सियत, इनमें कोई शक शुबा ही नहीं है। वो कहते हैं आका मशवरा देते हैं, यमन चले आइए, मैं 10,000 शमशीर जन फराम करूंगा। मौला फरमाते नहीं, हमारे लिए हरम है, वो हरम है करबला, ये मुकद्दर हो चुका है। ये मशवरा देते तो और बात थी, वो मशवरे से आगे बढ़कर तकरीबन तहकुमाना अंदाज है, कहते नहीं यहां आपको फायदा नहीं होगा, फायदा वहां होगा। मौला जानते हैं फायदा कहां होगा, ये तो आप दुनियावी जाहिरी फायदा देखते हो, मौला देखते हैं 1400 साल बाद कयामत तक आने वाली नस्लें किस तरह आबाद होती हैं, किस तरह इस्लाम को समझती हैं, वो मौला की निगाहों के सामने है। मैंने अर्ज किया एक जुमला कि जो लोग इंटेलेक्चुअल्स, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़ी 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 शख्सियतें जो दिन के उजाले में नहीं देख पाती, उसको इमाम रात की तारीकी में देख सकता है। हमारी निगाहें जमाने हाल में होती है, मगर इमाम की निगाहें जमाने वईद में होती है, कयामत तक की आने वाली नस्लों तक होती है। वो त्रिम्मा कहता वहां आ जाइए, इमाम कहते नहीं हमारे लिए हराम है, वो है करबला। तो त्रिम्मा कहते अच्छा मैं जाऊंगा, आजूका मैंने अपने अपनी बच्चों के लिए, अपने खानदान के लिए फराहम कर लिया है, इसको पहुंचा दूंगा, अनाज राशन पहुंचा के वापस आ जाऊंगा। अब वो गए, पहुंचाया और वापस आने की कोशिश की, मालूम हुआ कि बहुत देर हो चुकी है, सरहाए शहदा नौ के नैजा पर बुलंद हो चुकी है, करबला गुजर चुकी है, दस्तरखान करबला का उठा दिया गया है। कितनी बड़ी शहादत से महरूम हो गए त्रिम्मा इब्न आदि। अच्छे हैं, अहले बैत के चाहने वाले हैं, जिंदगी भर पछताया उन्होंने, जिंदगी भर। किस एक वे की वजह? वो ये कि ताल्लुक अपने खानदान का, ये जो रिश्ता होता है ना, रिश्ते पर, रिश्ते रिश्ते को इमामत पर मुकद्दम रखा।
रायतों में है कि जब ईमान तशरीफ लाएंगे, आवाज देंगे, तो बहुत से लोग होंगे जो कहेंगे हम खाना खाकर चलेंगे, ये थोड़ा सा काम है, एक काम करके चलेंगे। भैया जब इमाम बुलाता है तो जूते पहनना पहनने की इजाजत नहीं होती, जब इमाम की आवाज आती है तो फौरन कहा जाता है नबैक और फौरन निकला जाता है। ये होते इमाम के जानिसार, ये होती है इमामत। अगर ये अगर किसी मुआशरे में है तो सुन्नत नबवी है। नबी इसी बात को समझाने आए थे कि देखो सुरमा लगाने से मेरी सुन्नत पर अमल नहीं होता, सफेद कपड़े पहनने से मेरी सुन्नत पर अमल नहीं होता, मेरी सुन्नत पर अमल करना हो तो देखो वली ये खुदा का स्टेटस क्या होता है, इमाम क्या होता है, रहबर क्या होता है, और अपनी मर्जी को रहबर की मर्जी पर कुर्बान करना मामूम का एक फरीजा होता है। यही बात को मौला हुसैन करबला में समझा रहे हैं कि दुनिया वाले जिंदगी को अजीज समझते हैं मगर करबला में इमाम हुसैन और असहाब हुसैन औलाद हुसैन खानदान हुसैन ने जिंदगी को इतना जलील किया कि कहीं इतनी जलील जिंदगी नहीं हुई थी। जिंदगी जलील हो गई, करबला के शहदा उन्होंने जिंदगी को जलील कर दिया, मौत को इतना ऊंचा बना दिया कि मौत बन गई अहला मिन अल असल, शहद से ज्यादा शीरी मौत बन गई। अजादारों जब शब आशूर आई तो मौला हुसैन ने अपने असहाब को इकट्ठा किया, गुफ्तगू हो रही थी। आम तौर पर इस हंगामी सूरत हाल में रहबर कियाम जो होता है वो मुहर्रिकाना जुमले इरशाद फरमाता है ताकि फौज में जोश और वलवला पैदा हो और लोग फौज में शामिल हो जाएं। मगर ये हुसैन है जो सीरतों को बदल रहा है, हकीकतों को बता रहा है कि देखो दुनिया की हकीकत क्या है, इमामत क्या होती है। हुसैन है जो फरमा रहे हैं कि देखो रात की तारीकी है, सन्नाटा है, फत्तखिदूहु जमला, इस रात की तारीकी को मरकब बना लो, ये मेरे दुश्मन है, मेरे खून के प्यासे हैं, जो जाना चाहता है चला जाए, मैंने अपनी दस्ते बैत को उठा लिया है। अगर आपको शर्मिंदगी का एहसास हो रहा है तो दस्ते अकबर को ले लो, दस्ते अब्बास को थाम लो, चले जाओ, जा सकते हो। करबला के सिचुएशन ये था कि फौज चारों तरफ से घेरे हुई थी, मौला का लश्कर, मौला के सिपाही नरगे आदा में घिरे हुए थे, रास्ते बंद हो चुके थे, किसी को मौला से मुलाक होने की इजाजत नहीं थी। मगर रास्ता उन लोगों के लिए जो मौला को छोड़ के जा रहे थे उनके लिए खुला था, क्योंकि जो मौला को छोड़ के जा रहे थे दुश्मन उन पर हमला नहीं करता था, ताकि मौला जितना हो सके तन्हा हो जाए। तो मौला ने कहा जाओ, जाना चाहते हो तो जाओ, मगर असहाब ने अपनी वफादारी का ऐसा सबूत दिया जिसके बाद मौला हुसैन ने इरशाद फरमाया नाना मुझे ऐसे असहाब अल्लाह ने अता किए हैं जो आपको भी नसीब नहीं हुए हैं, मुझे ऐसे असहाब मिले हैं जो मेरे बाबा अली को भी नहीं मिले, मुझे ऐसे असहाब मिले हैं जो मेरे भैया हसन को भी नहीं मिले। ये गुफ्तगू हो रही थी, अब तय हो चुका कि इन असहाब को इमाम के साथ रहना है। अब कल शहादत का वक्त है, कल इसार का वक्त है, कुर्बानी का वक्त है। रिवायतों में लिखा है कि एक नौजवान कमसिन बच्चा एड़िया उठा उठा के देख रहा था कि अब मेरी कैफियत क्या होगी, कल मेरी जिम्मेदारी क्या होगी। तो आखिर आए इमाम के सामने आके पूछते हैं, हसन के लाल पूछते हैं, अम्मू जान चाचा जान क्या कल शहदा की फहरिस्त में मेरा भी नाम है? तो आका ने जवाब नहीं दिया, जवाब के बजाय आका ने सवाल पूछा, तब बेटा कासिम ये बताओ कि मौत तुम्हारे नजदीक कैसी है, मौत का जायका कैसा है? अल्लाह अकबर, अजादारों कुरान की तफसीर चाहिए तो यहां मिलेगी कि कुरान कहता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, मगर किसी ने आज तक मौत के जायके को नहीं बताया। फिलासफर अरस्तु जैसा बड़ा फिलासफर कहता है कि मौत का जायका हमें नहीं पता कि किस तरह होती है, हो सकता है कि मौत बड़ी तल्ख हो सकती है, इतना हम समझते हैं कि मौत अच्छी और खुशायन चीज नहीं होती, मगर अल्लाह अकबर अरस्तु जैसा फिलासफर फेल हो गया, मगर कासिम इब्न हसन शब आशूर बता रहे हैं
موت کا ذائقہ کیا ہے پوچھنا چاہتے ہو تو میں بتا دوں کہ الموت عندي احلى من العسل، موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ شیریں ہے. زندگی کو شرمندہ کر دیا کربلا والوں نے، موت کو عزیز کر دیا، اب کربلا میں زندہ رہنا دشوار ہے. جان نثار کر دینا بہت آسان ہے، تبھی تو ہر شہید یہ چاہتا تھا کہ پہلے میدان میں جائے، پہلے میدان میں جائے اور آقا پر اپنی قربانی پیش کرے. ہر شہید سبقت دے رہا تھا، ہر شہید سبقت دے رہا تھا. کیوں؟ مولا حسین پہلے اصحاب کو بھیجا. عزاداروں، معرفت کے چند آنسو بہت اہم ہوتے ہیں. ذرا سوچئے، کربلا کو تحلیل کیجئے، کربلا پر تجزیہ کیجئے اور غور کیجئے کہ پہلے اصحاب کو کیوں بھیجا. ممکن ہے یہ تصور ہو، یہ سوال ہو کہ مولا پہلے اپنوں کو بھیج دیتے، غیروں کو کیوں بھیجا، اصحاب کو کیوں بھیجا. تو عزیزو، کربلا میں تو یہی تو دشواری تھی. کربلا میں مرنا بہت آسان تھا، جینا بہت دشوار تھا. حسین نہیں چاہتے تھے کہ پہلے اصحاب رہیں اور اولاد جائیں تاکہ وہ آسانی سے ان کا دم نکلے اور اصحاب کو تکلیف محسوس ہو، بلکہ مولا نے اپنی سیرت کو بدل کے کربلا میں پیش کیا کہ پہلے اصحاب چلے جائیں تاکہ انہیں کم تر تکلیف محسوس ہو. جتنا دیر تک رہیں گے اتنی تکلیف زیادہ ہوگی. تو ایک ایک گئے. اصحاب کے جانے کے بعد انصار کی نوبت آئی، بنی ہاشم کی نوبت آئی، جعفر کی اولاد قربان ہو گئی، مسلم کی اولاد قربان ہو گئی. بار بار یہ قاسم آتے ہیں اپنے چچا کی خدمت میں، چچا مجھے مرنے کی اجازت دو، مجھے اس دن لگا دو. اللہ اکبر. عزاداروں، یہ فیصلہ ہے احکام کا کہ اجازت کمسن بچے کو یا باپ دے گا یا دادا دے گا. مگر کربلا میں قاسم کا نہ باپ موجود ہے نہ دادا موجود ہے. حسین اجازت دے تو کیوں اجازت دے؟ حسین روک لیتے ہیں، قاسم ابھی تمہاری نوبت نہیں ہے. مگر قاسم میں جو بے چین لوگ جاتے ہیں، جب قاسم نے دیکھا کہ اجازت نہیں مل رہی ہے، ایک مرتبہ غور سے سوچا، یاد آیا اپنا بچپنا کہ باپ نے جاتے جاتے وصیت لکھی تھی، ایک تعویذ باندھی تھی کہ بیٹا حسن، بیٹا قاسم، جب کبھی تمہیں تکلیف اور دشواری کا سامنا ہو اس تعویذ کو کھول کے پڑھ لینا. ایک مرتبہ قاسم نے تعویذ کو کھولا، لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا بیٹا قاسم، کربلا میں میں نہیں رہوں گا، میری طرف سے تم اپنی جان کو نچھاور کر دینا. قاسم ہے جو تعویذ کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، چچا کی خدمت میں پہنچتے ہیں. اب حسین کو اب تک اجازت دینے کی مجبوری تھی، اب حسین کو روکنے کی مجبوری ہے. اب کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے. یہ آنسو ان کی قیمت ہے، یہی ہماری نجات کا ذریعہ ہے. خدا کی قسم، اگر دو قطرے معرفت کے ساتھ رومال زہرا میں چلے جائیں تو بس یہی ہماری نجات ہے. فاطمہ زہرا ہماری اس مجلس میں شریک ہے، ضرور کہیں نہ کہیں دیکھ رہی ہے جو ہماری آنسو کو اکٹھا کر رہی ہے. اللہ اکبر. یہ قاسم ہے جو اجازت لے کے جانا چاہتے ہیں. روایتوں میں لکھا ہے کہ قاسم کا قد اتنا چھوٹا تھا کہ کوئی زرہ ان کے برابر نہ ہوتی تھی اور کوئی کلاہ اور کوئی نخود ان کے برابر نہ ہوتی تھی. ایک مرتبہ قاسم ہر شہید تک جاتا ہے تو زرہ پہن کے جاتا تھا. روایتوں میں لکھا، دشمن کی روایت ہے، میں نے ایک کمسن بچے کو دیکھا جو خیام حسینی کی طرف سے آ رہا تھا، جس کے تن پر زرہ نہ تھی اور ایک بندے کفش میں بھتیجے کی آواز سنائی دی، فوراً شیر کی طرح بچے. ایک مرتبہ حسین جب درد آدا کی طرف پہنچے، روایتوں میں لکھا ہے کہ خوبار سے اٹھا اور قاسم کا بدن گھوڑوں کے ٹاپوں سے چلی ہو گیا. روایتوں میں لکھا ہے جیسے گھوڑے کی ٹاپ بدن پر پڑتی، کہتے جاتے چچا چچا، ادھر حسین پر کتنا گرا تھا. حسین نے فرمایا، بیٹا قاسم، تیرے چچا پر
इतना गिरा गुजरे कि तू मदद के लिए बुलाए और हुसैन ना पहुंच पाए, अगर पहुंचे तो बहुत देर हो चुकी होगी और कासिम इस दुनिया से रुखसत कर गए होंगे। अल्लाह लानतुल्लाह अलल कौमिल जालिमीन सयअलमुल्लज़ीना